मिलेगा वीज़ा के लिए। तो इससे बढ़िया वहीं अगर कंपनी वीज़ा में आता है पहले ही तो लेट हो जाएगा, वही वरना जाना पड़ेगा, फ़ायदा क्या उससे। तो इन चीज़ों को इंतजार है बस, चीज़ें पाएँ लोग, वरना मैक्स टू मैक्स तो संभव है, ज़रूर होगा तो मैक्स तो हर हाल में कुछ भी हो जाए। Yun, bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye.